मैं आपके लिए एक चीज दिखाता हूँ। ये हमारी मोटर भरा रही है। मुझे हमारा छोटा पायलट है, इसकी उम्र में मत जाना, इसको बहुत एक्सपीरियंस है। ये जो मोटर भरता है ना, इसकी मोटर अगर एक बार भरा गई तो ये समझ लो वो जलना ही नहीं है। भाई ये हमारी मोटर हमने पीछे से भरवा ली थी, तो ये जल गई। इसने जो मोटर भरी ना, आज तक वो हमारी जली ही नहीं है भाई, 4-4 5-5 साल हो गए। तो बस आपको अगर किसी को भी मोटर भरवाना है ना, तो विदिशा में धूलपेरी चौराहे पे आकर भरवा सकता है। और ये इसका भरने का ये हैगा कि भाई ये पहले काम करता है, फिर उसके बाद पेमेंट की बात करता है। और इसका जो भरने का तरीका है ना भाई, सबसे यूनिक है। और इसका जो दिमाग चलता है ना भाई, इसका दिमाग बहुत इंटेलिजेंट दिमाग है ये। तो जिसको भी भरवाना है वो धूलकेरी आके भरवा सकता है।